दोस्तों, रोज़ एक पौधा में आज तुलसी का पौधा के बारे में देखेंगे। दोस्तों, आप देख रहे हैं तुलसी, होली बेसिल कहते हैं, सेक्रेड बेसिल कहते हैं, नॉर्मली बेसिल कहते हैं। आप देख रहे हैं तुलसी का पौधा है। ये तुलसी का पौधा में ज़्यादा तरफ से हरे पत्तियों का पौधा नॉर्मल तुलसी सब जगह मिल जाता है। दूसरा एक काली पत्तियों का पौधा रहता है, उसका कृष्ण तुलसी कहते हैं। वो उसमें मेडिकल प्रॉपर्टीज़ हरी पत्ती से ज़्यादा रहता है। इसके अलावा इसका फूल, इसका पत्ती, सभी पौधा में मेडिकल प्रॉपर्टीज़ बहुत ज़्यादा है। तुलसी का पौधा, तुलसी का पत्तियों का सेवन करने से सर्दी खांसी ठीक हो जाता है। रेस्पिरेटरी ट्रैक में कोई भी दिक्कत होता है वो ठीक हो जाता है। तुलसी को पत्तियों का 5 से 10 पत्ती चबा के खाने से दांतों का बीच में कीटाणु रहता है वो सब खत्म हो जाता है। मुंह में बहुत लोगों का बदबू आता है वो ठीक हो जाता है। इसके अलावा लंग संबंधित सभी बीमारी इससे ठीक होता है। तुलसी के रस को शरीर में कई भी स्किन डिसीज़ में लगाने से बहुत जल्दी ठीक हो जाता है। स्किन में जलन होता है, उस जगह पे लगा सकते हैं। छोटा छोटा ब्लैक स्पॉट्स, वाइट स्पॉट्स शरीर में आता है, उस जगह पे रेगुलर लगाने से बहुत जल्दी ठीक होता है। दोस्तों, तुलसी का रस निकाल के उसके साथ तिल्ली का तेल मिला के धीमी आंच में बॉईल करके फिल्टर करके एक बॉटल में रख लीजिए। उसी को कान में कभी भी दर्द देता है उस समय एक बूंद कान में डालने से कान दर्द ठीक होता है। कान का आसपास सूजन होता है, उस जगह पे लगाने से कान का सूजन ठीक होता है। इसके अलावा कान का अंदर से एक लिक्विड जैसे बाहर निकलता है, वो भी बंद हो जाता है। दोस्तों, तुलसी का रस 1 चम्मच तक लेके उसके साथ 5 काली मिर्च का पाउडर डाल के थोड़ा सा नमक डाल के सुबह शाम पीने से खांसी ठीक होता है, सर्दी ठीक हो जाता है। दोस्तों, 10 से 1 तुलसी का पत्ती, 1 लौंग, 1 छोटी इलायची, बहुत कम मात्रा में खाने वाले कपूर, ये सब का पीस के 1 टम्लर पानी में मिला के इसका पीने से शरीर के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदा रहता है। ये प्रसाद के तौर पे विष्णु को मंदिर में मिल जाता है। दोस्तों, तुलसी का पत्ती को पीस के 2 चम्मच तक रस निकाल के उसका बराबर मात्रा में हनी मिला के सुबह शाम पीने से गॉल ब्लैडर स्टोन धीरे धीरे गल के बाहर हो जाता है। इसके अलावा किडनी स्टोन्स भी धीरे धीरे गल के बाहर हो जाता है। इसके अलावा तुलसी के रस के साथ हनी मिला के पीने से मेंटल स्ट्रेस कम होता है। मन में डर रहता है बहुत लोगों का, वो डर ख़त्म हो जाता है। दोस्तों, H1N1 स्वाइन फ्लू ठीक होने के लिए 20 से 25 तुलसी का पत्तियों का अच्छा से पीस के सुबह शाम खाली पेट में 4-5 दिन खाने से बहुत जल्दी ठीक हो जाता है। दोस्तों, रोज़ सुबह खाली पेट में 10 से 1 तुलसी का पत्ती का खा के थोड़ा हल्का गुनगुने पानी पीने से लंग संबंधित सभी बीमारी ठीक होता है। हार्ट मजबूत होता है, हार्ट संबंधित सभी बीमारी ठीक होता है। सर्दी खांसी ठीक होता है, अल्सर ठीक होता है। दोस्तों, तुलसी के पत्ती ताज़ा मिल जाएगा ना, 10 से 1 पत्ती खा सकते हैं। इसके अलावा इसका सूखा हुआ पत्ती मिल जाएगा ना, उसका पाउडर करके आधा चम्मच तक तुलसी का पाउडर लेके हनी मिला के खाने से थ्रोट इन्फेक्शन ठीक होता है, गले का दर्द ठीक होता है।
लीवर मजबूत होता है। दोस्तों, तुलसी का बीज, ऊपर आप देखा होगा गुज्जा में तुलसी का बीज, वो तुलसी का बीज को आधा चम्मच तक लेके पानी डाल के उबाल के सुबह शाम पीने से बहुत लोग मेंटली डिस्टर्ब रहते हैं, उन लोग ठीक हो जाते हैं। इसके अलावा बुखार के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदा रहता है। बुखार का समय सीड्स को काढ़ा बना के पीने से पसीना बाहर आता है, बुखार ठीक हो जाता है। इसके अलावा सर्दी ठीक हो जाता है। दोस्तों, बहुत लोगों का ठंड के साथ बुखार आता है। इसके अलावा फैटी लीवर, बहुत लोगों का आजकल ज़्यादा तरफ से फैटी लीवर का दिक्कत होता है। लीवर में सूजन आ जाता है, अंदर की तरफ से बाहर तरफ से सूजन रहता है, कोलेस्ट्रॉल जमा हो जाता है। उस समय 10 से 1 तुलसी का पत्ती लेके उसका साथ ही एक छोटा सा टुकड़ा अदरक डाल के पानी डाल के उबाल के उसका साथ थोड़ा सा हनी मिला के रेगुलर पीने से, सुबह शाम पीने से फैटी लीवर ठीक होता है। इसके अलावा पित्त का कारण बुखार आता है, वो ठीक हो जाता है। ठंड के कारण बुखार आता है, वो ठीक होता है। बुखार के टाइम में शरीर ज़्यादा हिलता है, वाइब्रेशन होता है, वो ठीक हो जाता है। लंग्स में जमा हुआ कफ सब बाहर निकल जाता है। डाइजेशन अच्छा से होता है, भूख अच्छा से लगता है। दोस्तों, स्किन एलर्जी के कारण शरीर में रैशेस जैसा हो जाता है, अचानक हो जाता है। उस समय 10 से 1 तुलसी का पत्ती, काली वाली तुलसी की पत्ती मिल जाए ना, बहुत अच्छा रहता है। नहीं मिलेगा ना, नॉर्मल तुलसी का पत्ती 10 से 1 लेके उसके साथ एक छोटा सा टुकड़ा अदरक डाल के, मुलेठी का पाउडर 1/4 चम्मच तक डाल के, पानी डाल के उबाल के दिन में 2-3 बार पीने से स्किन एलर्जी ठीक हो जाता है। दोस्तों, आधा चम्मच का तुलसी का रस के साथ आधा चम्मच हनी मिला के रेगुलर पीने से नस मजबूत होता है, शरीर का तापमान टेम्परेचर बराबर होता है। इसके अलावा छोटे बच्चे लोग इसका पीने से मेमोरी पावर बढ़ता है। दोस्तों, तुलसी का पत्तियों का पीस के रस निकाल के, तुलसी का रस निकाल के उसके साथ बेल पत्ती का रस, फिर पान का रस, तीनों का बराबर मात्रा में लेके, तुलसी का रस, पान का रस, बेल पत्ती का रस तीनों बराबर मात्रा में लेके उसका साथ अरंडी का तेल मिला के धीमी आंच में बॉईल करके इसका फ़िल्टर करके एक बॉटल में रख लीजिए। फिर रोज़ सुबह शाम 1 चम्मच इसका पीने से लेडीज़ लोगों का पीरियड्स का टाइम हेवी ब्लीडिंग होता है, वो ठीक हो जाता है। इसके अलावा जेंट्स लोगों का 50 साल के बाद ज़्यादा तरफ का जेंट्स को प्रोस्टेट का दिक्कत आता है, प्रोस्टेट एनलार्जमेंट हो जाता है। उसके कारण यूरिन जाने में दिक्कत होता है, एक बूंद करके यूरिन बाहर निकलता है। उस समय ये इसका तेल को 1-1 चम्मच सुबह शाम पीने से बहुत जल्दी ठीक होता है। इसके अलावा यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन इससे ठीक होता है। मसल क्रैम्प होता है बहुत लोगों का, और मसल क्रैम्प ठीक होता है। डाइजेशन प्रॉब्लम ठीक होता है। लेडीज़ लोगों का पीरियड्स के टाइम में पेट दर्द होता है, वो ठीक हो जाता है। दोस्तों, तुलसी का फूल 2-1 गुच्छा ले लीजिए। ये फूल देख रहे हैं, इसका 2 गुच्छा ले लीजिए, अदरवाइज 2 ग्राम ले लीजिए। उसका फूल 2-1 ग्राम लेके उसके साथ वच, पशाका कहते हैं, वच कहते हैं, उसका थोड़ा सा डाल के, ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा सा डालना है। 2-1 पिपली डाल के, पानी डाल के उबाल के सुबह शाम पीने से सूखा खांसी होता है, बहुत लोगों का खांसी रुकता नहीं, कंटिन्यूस खांसी होता है, होते रहता है। इसके अलावा
खांसी होने टाइम में उल्टियाँ आता है, ये सब के लिए ये बहुत अच्छा दवाई होता है। अस्थमा के लिए ये बहुत बढ़िया दवाई होता है। अस्थमा का समय में सांस लेने में दिक्कत आता है, वो ठीक हो जाता है। शरीर में एलर्जी हो जाता है, वो ठीक हो जाता है। दोस्तों, तुलसी के पत्तियों का 2 या 10 एक पत्ती तक रोज़ खाने से रेस्पिरेटरी ट्रैक में ब्लॉकेजेस होता है, सांस लेने में दिक्कत आता है, सर्दी जमा हो जाता है, वो सब इसका पत्तियों का खाने से ठीक होता है। खांसी इससे ठीक हो जाता है। इसके अलावा डाइजेशन अच्छा से होता है, ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होता है, हार्ट मजबूत होता है, हार्ट संबंधित कोई बीमारी नहीं आता है। दोस्तों, तुलसी में काली रंग का तुलसी आप देखा होगा, कृष्ण तुलसी कहते हैं, वो जो थोड़ा ज़्यादा तेज रहता है, वो तुलसी का सेवन करने से इंटरनल ऑर्गन्स सब स्टिमुलेट होता है, ग्लैंड सेक्रीशन अच्छा होता है। इसके अलावा हार्ट वेसल का फंक्शन इससे अच्छा होता है, लंग्स में जमा हुआ कफ सब बाहर हो जाता है, गैस प्रॉब्लम किसी के भी होता है वो ठीक हो जाता है। दोस्तों, काली वाली तुलसी मिल जाएगा ना, एक मुट्ठी भर लेके उसके साथ अर्जुन का छाल आधा चम्मच तक डाल के, पानी डाल के उबाल के, हनी मिला के रेगुलर पीने से हार्ट का ब्लॉकेजेस आजकल ज़्यादा कंप्लेन आता है ज़्यादा लोगों का, वो धीरे धीरे सही हो जाता है। हार्ट वाल्व्स का फंक्शन इससे अच्छा होता है, हार्ट वाल्व्स में इन्फेक्शन होता है वो ठीक होता है। लंग्स के कारण हार्ट में दिक्कत होता है, लंग्स में प्रॉब्लम होता है, वो हार्ट को भी नुकसान करती है। ऐसे समय में ये काली वाली तुलसी के साथ अर्जुन का छाल मिला के, पानी डाल के उबाल के, हनी मिला के पीने से अच्छा फ़ायदा होता है। ब्लड प्रेशर इससे कम होता है। दोस्तों, तुलसियों में बहुत ज़्यादा फ़ायदा रहता है, इसलिए इसमें वीडियो कम पड़ रहा है, इसलिए दूसरा पार्ट में तुलसी के बारे में और जानकारी देंगे।